प्रभात बच्चों, आज हम पाठ 5 की कविता जीना जिलाना मत भूलना पढ़ेंगे। अब तुम सब कविता देखो। सवेरे उगकर सूरज कहता, रोशनी फैलाना मत भूलना। चमक चमक कर चांद कहता, चांदनी बिखेरना मत भूलना। हरियाली फैलाकर पेड़ कहते, छाँव देना मत भूलना। चहक चहक कर पक्षी कहते, मीठे गाना मत भूलना। खिल खिल कर फूल कहते, प्यार बांटना मत भूलना। हिल मिल कर भौरे कहते, गले लगाना मत भूलना। बढ़ती बढ़ती नदियाँ कहती, बढ़ते रहना मत भूलना। बहती बहती हवाएं कहती, जिंदगी देना मत भूलना। कहती प्रकृति आई विपत्ति, हंसना हंसाना मत भूलना। चले गोलियां फटे गोले, जीना जिलाना मत भूलना। इस कविता के कवि है डॉक्टर अच्युत शर्मा। अब हम कविता का अर्थ समझेंगे। इसमें देखो, सवेरे उगकर सूरज कहता, रोशनी फैलाना मत भूलना। चमक चमक कर चांद कहता, चांदनी बिखेरना मत भूलना। इसमें कवि कहते हैं कि जिस प्रकार सूरज सुबह उगकर चारों ओर रोशनी फैलाती है, चारों ओर रोशनी देती है, उसी तरह हम मनुष्य को भी चाहिए कि हम अपने ज्ञान और आशा की रोशनी चारों ओर फैलाए। फिर देखो, चमक चमक कर चांद कहता, चांदनी बिखेरना मत भूलना। जिस प्रकार चांद चमक चमक कर अपनी चांदनी बिखेरती है, रात को अपनी रोशनी फैलाती है, उसी तरह हम मनुष्य को भी चाहिए कि हम सेवा करके दूसरों का परोपकार करें, दूसरों का उपकार करें। फिर देखो, हरियाली फैलाकर पेड़ कहते, छाँव देना मत भूलना। जिस प्रकार पेड़ अपनी हरियाली फैलाकर चारों ओर हरी हरी पेड़ से हमें क्या मिलती है? छाँव मिलती है। जिस तरह पेड़ आराम की छाया प्रदान करती है, उसी तरह हम मनुष्य को भी चाहिए कि हम दूसरों को जीने में मदद करें। चहक चहक कर पक्षी कहते, मीठे गाना मत भूलना। जिस प्रकार पक्षी चहक चहक कर अपनी मीठे गानों से सबका मन लुभाती है, उसी तरह हम मनुष्य को भी चाहिए कि हम अपनी वाणी में मिठास भरें, हम दूसरों से अच्छा ही बर्ताव करें, अच्छी ही वाणी बोले, जिससे लोगों को अच्छा लगे। मीठा सुनना सबको पसंद है कि नहीं? इसीलिए हमें अपनी बातों में मिठास भर देनी चाहिए। इसके बाद देखो, खिल खिल कर फूल कहते, प्यार बांटना मत भूलना। जिस तरह फूल खिलकर सभी और खुशहाली लाते हैं, सभी और प्यार बांटते हैं, उसी तरह हमें भी हंसते हुए रहना चाहिए ताकि लोगों का मन आनंद से हम भर सके। हिल मिल कर भौरे कहते, गले लगाना मत भूलना। इसमें कहते हैं जिस तरह भौरे सभी फूलों पे जाकर अपना प्यार बांटते हैं, उसी तरह हमें भी सबसे मिलजुल कर रहना चाहिए, कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए, सबको गले लगा लेना चाहिए। फिर देखो, बढ़ती बढ़ती नदियाँ कहती, बढ़ते रहना मत भूलना। जिस तरह नदियाँ निरंतर आगे बढ़ती रहती है, कोई भी बाधाएं आए तो उन्हें वे दूर करते हुए आगे बढ़ते जाते हैं, उसी तरह हम मनुष्य को भी जितनी भी बाधाएं आए, जितनी भी विपदाएं आए, उन सबको पार कर हमें जीवन में निरंतर आगे बढ़ना चाहिए। बहती बहती हवाएं कहती, ज़िंदगी देना मत भूलना। जिस तरह हवा हमें ज़िंदगी देती है, खुशहाली देती है, उसी तरह हमें भी दूसरों की मदद करना चाहिए, दूसरों को जीवन दान देना चाहिए। कहती प्रकृति आए विपत्ति, हंसना हंसाना मत भूलना। चली गोलियां फटे गोले, जीना जिलाना मत भूलना।
कहती प्रकृति आए विपत्ति। जिस प्रकार प्रकृति हर एक विपत्ति को लांघ कर वो आगे बढ़ती है, उसी तरह हमें भी कोई भी विपत्ति आए, कोई भी समस्या आए, उसका हल निकालकर निरंतर स्वयं को हंसना और दूसरों को हंसाना चाहिए। स्वयं भी हंसना चाहिए, स्वयं को भी हंसना चाहिए और हमें दूसरों को भी हंसाना चाहिए। चले गोलियां फटे गोले, जीना जिलाना मत भूलना। चले गोलियां फटे गोले मतलब मनुष्य द्वारा सर्जित आपदाओं का आना। मनुष्य द्वारा ही ऐसी समस्या मनुष्य ही निर्मित करती है, मनुष्य द्वारा ही की जाए जो भी विपदा आए उसको भी हमें पार कर निरंतर आगे बढ़ना चाहिए। जीना मतलब खुद भी हम स्वयं भी जिए और जिलाना मतलब दूसरों को भी जीने में मदद पहुंचाए। तुम्हें कविता समझ में आई? हो आओ जाने। जीना जिलाना मत भूलना नामक इस कविता के जरिए कवि ने यही कहना चाहा है कि प्रकृति के विविध उपकरण हम मनुष्य को अपने कर्तव्य की याद दिलाते हैं। सूर्य हमें ज्ञान और आशा की रोशनी फैलाने के लिए कहता है, तो चांद सेवा और परोपकार की चांदनी बिखराने की बात करता है। हरे भरे पेड़ हमें दूसरों को आराम की छाया प्रदान करने का संदेश देते हैं, तो चिड़िया मीठी मीठी बातें करने का उपदेश देती है। फूल हमें आपस में प्यार बांटने की बात बताते हैं, तो भौरे सबको गले लगाने को कहते हैं। बढ़ती हुई नदियाँ हमें जीवन में निरंतर आगे बढ़ने को कहती है, तो बहती हुई हवाएं दूसरों को जीवन देने की बात करती है। प्रकृति हमें यही संदेश देती है कि जीवन में भले ही आपदाएं आए, हम स्वयं हंसना और दूसरों को हंसाना ना भूलें। प्रकृति हमसे कहती है कि जीवन में कैसा भी संकट आए, हम स्वयं भी जिए और दूसरों को भी जीने में मदद पहुंचाए। ये कविता का सारांश है।